मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर वीपी त्रिपाठी अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, आज का विषय है नज़ला, जुखाम, खांसी एवं श्वास रोग। आज मैं आप लोगों के समक्ष एक ऐसा अनुभूत योग प्रस्तुत कर रहा हूं जिसके प्रयोग से 2-4 खुराक सेवन करते ही आपका नज़ला, जुखाम, खांसी ये समस्त व्याधियां शीघ्र ही समाप्त हो जाएंगी। इसके लिए आपको किसी अच्छे पंसारी की दुकान से सुहागा लेना है। मित्रों, इस सुहागे को लेकर के आप साफ तवे में रख करके इसका फूला बना लें और फूला बन जाने के बाद जब वो ठंडा हो जाए तो उसे बारीक पीस लें। ये आपकी नज़ला जुखाम की निर्दोष औषधि निर्मित हो चुकी है। मित्रों, यदि आप लोगों ने अभी तक डॉक्टर वीपी त्रिपाठी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल की बटन को अवश्य ही पुश करें ताकि आगामी स्वास्थ्यवर्धक वीडियो सुगमता से देखने का अवसर अवश्य ही प्राप्त होता रहे। मित्रों, यदि आपको केवल नज़ला और जुखाम है तो जो आपने सुहागे का फूला निर्मित किया है, ये आधा ग्राम की मात्रा लेकर के गुनगुने पानी के साथ सुबह, दोपहर, शाम इसे आप प्रयोग करें। आप आश्चर्यचकित होंगे कि संभवतः 5 या 6 खुराक औषधि सेवन करते ही आपका नज़ला जुखाम अवश्य ही समाप्त हो जाएगा। किंतु इसके साथ यदि आपको खांसी की भी समस्या हो तो इसमें सुहागा के फूला के बराबर ही आप मुलेठी चूर्ण और ले लें। 500 mg अर्थात आधा ग्राम सुहागे का फूला और आधा ग्राम अर्थात 500 mg मुलेठी का पाउडर, दोनों को एक में अच्छे ढंग से मिला करके शहद से चाट लें और 15-20 मिनट के उपरांत गुनगुना पानी पी लें। आप देखेंगे कि आपकी खांसी और जो सांस लेने में आपको असुविधा महसूस हो रही है वो भी 4-5 खुराक औषधि सेवन करते ही अवश्य ही समाप्त हो जाएगी। ये निर्दोष औषधि है। इसे उम्र के हिसाब से इसकी मात्रा घटाई और बढ़ाई जा सकती है। यदि आपको बच्चों को उक्त औषधि प्रयोग करानी है तो मात्रा का अवश्य ही ध्यान रखें। मित्रों, इसमें परहेज की भी कुछ आवश्यकता अवश्य पड़ेगी। इसमें आपको केला, चावल, दही एवं जो ठंडी वस्तुएं हैं इनका प्रयोग कदापि नहीं करना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे कि अधिकतम 5 या 6 खुराक औषधि सेवन करते ही आपका नज़ला, जुखाम, खांसी और जो सांस लेने में असुविधा हो रही है ये नष्ट हो चुकी है। मित्रों, इसके उपरांत भी यदि कोई विशेष असुविधा समझें तो हमारे मोबाइल नंबर 9415474531 पर निःसंकोच संपर्क कर सकते हैं। मित्रों, धन्यवाद। जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।